अस्सलाम वालेकुम। हर्बल ट्रिक्स में मैं आप सब लोगों को खुश आमदीद कहती हूँ। कशफ ब्यूटी सलोन से मेरा छोटा सा सलोन भी है और मैं एक हर्बलिस्ट भी हूँ। इसलिए मैं आप लोगों के लिए ब्यूटी से रिलेटेड, फैशन से रिलेटेड और हर्बल प्रोडक्ट्स पर भी रिव्यू करती हूँ। प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, मेरी वीडियोस को शेयर करें। प्लीज़ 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 मुझे आप सब लोगों की सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है, तो आप लोग मुझे सपोर्ट करना मत भूलें। आज की जो वीडियो है वो है सुहागे पर। सुहागा क्या होता है? ये पंसार की दुकान से मिलता है, बिल्कुल फटकड़ी की शक्ल में, छोटे छोटे से इस तरह के। ये देख रहे हैं आप लोग, ये इस तरह से होते हैं और ये आपने ले लेना है। मैंने ये आपके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है। ये मैंने इससे परचेज़ किया है 20 रुपीज़ का। मेरी बेटी का चेस्ट इन्फेक्शन है जो किसी मेडिसिन से ठीक नहीं हो रहा, और मेरी बेटी बहुत कमज़ोर है, अभी 2 माह की है। तो मैंने इसको अब सुहागा स्टार्ट करवाना था, तो मैंने सोचा कि मैं इसकी वीडियो आप लोगों के लिए साथ भी ज़रूर शेयर कर दूं कि मेरी हम जब भी बच्चे अगर कमज़ोर और लागिर हों और उनको छोटी छोटी सी यानी ज़्यादा सर्दी लग जाती हो और बहुत ज़्यादा चेस्ट इन्फेक्शन रहता हो, खांसी, हल्का सा बुखार, तो उसके लिए रेमेडी बहुत ही इफ़ेक्टेड है। आप लोगों ने इसको ज़रूर एक दफ़ा घर पे बनाना है, शेयर करना है और बना के इसको एक दफ़ा रख लें और सिर्फ जस्ट 15 दिन आप इस्तेमाल करके देखें। इंशाल्लाह आपको बिल्कुल वाज़ह फ़र्क नज़र आएगा। इससे आपके बच्चों की नशोनुमा बहुत बेहतर हो जाती है। आपको बच्चा अगर कमज़ोर है तो वो एकदम से सेहतमंद होने लग जाएगा, उसको भूख ज़्यादा लगती है, वो जल्दी हज़म बहुत जल्दी चीज़ें कर लेता है। और दूसरा ये कि आपके लिए ये होम रेमेडी मैजिक की तरह वर्क करेगी। ये मैंने 20 रुपीज़ के इस तरह के छोटे छोटे से स्टोन्स की शक्ल में, बस फटकरी की शक्ल में पंसार की दुकान से लिए। अब मैंने इनको कूटा है, कूट के वो इस तरह से छोटे छोटे से पत्थर हो गए हैं। इनको जब मैंने तवे पर रखा है तो ये देखेंगे इस तरह से, जिस तरह से फटकड़ी होती है ना, फूल जाती है, उस तरह से ये फूलने लगे। अब मैंने इसको उतार लिया। जब मैंने इसको उतार लिया, अब फिर मैंने इसको इस तरह की खूंटी में डाल के, आप इसको करीब से देख सकते हैं कि उसको जब इस तरह की खूंटी में डाला और उसको पीसा है, बिल्कुल पीसने के बाद ये बिल्कुल पाउडरी फॉर्म में हो गया है, जिस तरह से बिल्कुल पाउडर होता है उस तरह से हो गया। अब मैं इसको बिल्कुल छान के और बिल्कुल पाउडर की तरह जब ये हो जाएगा करके, फिर मैं इसको एक डब्बे में डाल के रख लूँगी। तो डेयर ये है हमारी आज की रेमेडी। ये आपके लिए इतनी इफेक्टेड साबित होगी कि इंशाल्लाह लजीज आप एक दफ़ा इसको अपने घर में इस्तेमाल करेंगे तो आप मुझे दिल से दुआएं देंगे। आपने इस रेमेडी को एक दफ़ा ज़रूर बनाना है, इसको ज़रूर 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 एक दफ़ा मेरे कहने पर ट्राई करना है। आपका बच्चा इंशाल्लाह दिनों में ग्रो करने लग जाएगा। आपका बच्चा अगर कमज़ोर है बहुत ज़्यादा तो उसके सेहत में आपको नुमाया फ़र्क महसूस होगा। अगर आपके बच्चे की तबीयत ख़राब रहती है, नज़ला उसको हर वक्त रहता है, उसको चेस्ट इन्फेक्शन हो गई है, या उसको खांसी का मसला है, या उसको रहता है हल्का फुल्का सा बुखार, तो आप यकीन करें कि एक दफ़ा आप इस रेमेडी को मेरे कहने पे बनाएं, इसको भर के रख लें। इसको सुबह और शाम थोड़ा सा, बिल्कुल बिल्कुल थोड़ी सी क्वांटिटी में इसको शहद के साथ मिक्सअप करके अपने बच्चों को चटवाएं, तो इंशाल्लाह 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 अल्लाह के हुक्म से आपका बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर उसे भूख नहीं लगती, वो हर वक्त रोता रहता है, चिड़चिड़ा रहता है, तो आप यकीन माने कि आपके छोटे मोटे तमाम मसले इस सुहागे से हल हो जाएंगे। वो मेडिसिन जो आपको हज़ारों रुपया देकर डॉक्टर्स के पास से बिल्कुल बच्चे ठीक नहीं होते, तो इंशाल्लाह आप ये 20 रुपये की आजमाएं तो आपका बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आप लोग मुझे दुआएं देंगे, दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर हो। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।